السلام علیکم. جی تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں الیکٹرانک ڈاٹ اردو. تو آج ہم یہ ڈی سی فین کا اے سی کا یہ پاور سپلائی ہے, یہ اے سی کا اے سی ڈی سی کا پاور سپلائی ہے, یہ جو کہ ہمارے یہاں لیڈو کا فین ہے ڈی سی کا. تو یہ اس کا اے سی ڈی سی کی پاور سپلائی ہے, تو اس کو آج ہم ریپیئر کریں گے. کسٹمر کی شکایت یہ تھی کہ اس میں آگ نکالی ہے, تو ہم اس کو کھولتے ہیں پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا پرابلم ہے. تو جس نے بھی ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میری ریکویسٹ ہے کہ وہ میرا چینل سبسکرائب کر دیں, لائک کریں اور شیئر کریں. تو چلو اسٹارٹ کرتے ہیں. تو فرسٹ ہم کیا کریں گے, اس کو اوپن کریں گے. اس کا یہ جو نٹ لگا ہوا ہے, اس پہ ایک ہی نٹ لگا ہوتا ہے, وہ ہم اس کو کھولیں گے. تو میں اس کا نٹ کھول لیتا ہوں. تو میں نے اس کا نٹ کھول دیا ہے. ابھی بظاہر تو اوپر سے آپ دیکھ لیں بالکل صاف ستھری نظر آ رہی ہے, لیکن ہم اس کو کٹ کو باہر نکالیں گے اور اس کے وولٹیج چیک کرتے ہیں ون بائی ون, اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا پرابلم ہے. تو اس کو نکالنے کے لیے ہمیں اس کا جو یہ اوپر والا کور ہے یہ نکالنا پڑے گا, کیونکہ یہ جو لگا ہوا ہے ویریبل والیوم والا, تو یہ والیوم نکالیں گے ہم. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یہ جو لگا ہوا ہے اپنا ریگولیٹر ویریبل, یہ نکالیں گے ہم. اس کو نکالنے سے ہمارا یہ کٹ باہر نکلے گی, ورنہ ہماری یہ کٹ باہر نہیں نکلے گی. تو ہم اس کو کھول لیتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں پھر اس کے اندر کیا پرابلم ہے. تو میں اس کو کھولتا ہوں, آپ دیکھیں. تو پہلے ہم اس کو کھول لیتے ہیں, ٹھیک ہے جی. ہم اس کو کھول لیتے ہیں ابھی. تو ہم نے اس کو یہ نکال دیا ہے بس, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو نکال دیا ہے بس. ابھی اس کو میں سائڈ میں کر لیتا ہوں. تو ابھی ہم یہ ہم نے نکال دیا ہے, اب اس کو ہم باہر نکالیں گے. تو میں نے اس کو ابھی باہر نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اندر سے بری طرح سے جل گیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جتنی بھی سائڈ ہے اس کی وہ جلی ہوئی ہے. تو میں ون بائی ون آپ کو چیک کروا دیتا ہوں اس کے اندر کیا کیا جلا ہے, کیونکہ جو بھی چیز ہم چیک کرتے ہیں ہم سپلائی سے پھر آگے جاتے ہیں. تو یہ اس کی سپلائی ہے مین اے سی 220 کی. تو یہاں سے اے سی 220 جاتا ہے, یہاں پہ ایک برج بنی ہوئی ہے, یہ برج سے ہوتے ہوئے یہاں پر ایک کیپیسٹر لگا ہوا ہے, یہاں سے کیپیسٹر سے یہ فلٹر ہوتے ہوئے آگے جاتی ہے, پھر یہ جاتی ہے آگے. تو یہ سوری کیپیسٹر نہیں, یہ ہماری یہ وہ کوائل ہے, یہاں پر ایک کوائل لگی ہوتی ہے, یہ دیکھ لیں یہاں پہ ایک کوائل لگی ہوتی ہے, یہاں سے کوائل سے ہوتے ہوئے آگے جاتا ہے. تو یہاں سے ہوتے ہوئے اس کے بعد اس کا جو مین جو فلٹر کیپیسٹر ہے وہ یہ ہے چھوٹے والا, یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہاں سے, یہ دیکھ لیں اے سی 220 کا فلٹر کیپیسٹر. یہ دو لگے ہوئے ہیں بڑے, یہ جو نان پاپولر کے کیپیسٹر ہوتے ہیں یہ کیپیسٹر لگے ہوئے ہیں اس کے اندر دو, ٹھیک ہے جی. یہ دو کیپیسٹر لگے ہوئے ہیں اس کے اندر. اور اب ہم اس کے آگے دیکھ لیتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے ہلکا سا بلیک ہے کالا ہے. تو ادھر سے ہم دیکھ لیتے ہیں, یہاں پر یہ ایک فیوز لگا ہوا ہے, یہ دیکھ لیں یہ ایک فیوز ہے, ٹھیک ہے جی, یہ ایک فیوز ہے یہ لگا ہوا ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو پھر یہ ہم دیکھتے ہیں اس میں رجسٹریشن وغیرہ جلی ہوئی ہیں, یہ آئسن جلی ہوئی ہے, اس کے علاوہ یہ بھی رجسٹریشن پھٹی ہوئی ہے, اور یہ ہمارا جو موسکیٹ ہے ٹرانسفر یہ بھی پھٹا ہوا ہے, دیکھ لیں آپ یہ بھی پھٹا ہوا ہے. تو ہم اب کیا کریں گے, اس کو ہم ابھی ریپیئر نہیں کریں گے, تو اس کی جگہ پر ہم ایک گٹکا لگائیں گے, ٹھیک ہے جی. وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں گٹکا کون سا ہوتا ہے, جس کو ہم ایس ایم پی ایس پاور سپلائی کہتے ہیں, ٹھیک ہے جی. لیکن ہمارے یہاں کاریگر زیادہ تر اس کو گٹکا اور یا ماچس کہتے ہیں. تو اس جگہ پر ہم یہ لگائیں گے گٹکا, اور یہ جو چیزیں ہیں یہ ناکارا ہیں, ہم اس کو نکال کے پھینک دیں گے. تو اس جگہ پر ہم اپنا گٹکا لگائیں گے. تو میں وہ آپ کو دکھا دیتا ہوں اور یہ بھی دکھاؤں گا یہ کیسے لگتا ہے. تو یہ ہمارے پاس ایک گٹکا ہے جس کو ایس ایم پی ایس پاور سپلائی کہتے ہیں, یہ ایک ایس ایم پی ایس پاور سپلائی ہے. تو یہ میں کھول کے آپ کو دکھا دیتا ہوں.
ठीक है जी, ये हमारे पास एसन के सप्लाई है, तो ये इसके साथ एक पेज मिलता है, ये भी आप कहीं पर देख लियो, यहाँ पर एक इसका डायग्राम बनाया होता है, ये इसका डायग्राम बनाया होता है, वो भी आप कभी टाइम ले तो आप पढ़ लियोगा। तो आप ये देख सकते हैं कि इसके अंदर तीन वायरें हैं, एक के अंदर तीन वायरें होती है, इसमें एक दूसरा भी आता है जिसपे पांच वायरें होती है, एक एसटीआर का होता है उसमें भी छः पांच वायरें होती है, इसके अलावा एक सिंपल आईसी वाला होता है जिसपे ये नहीं लगा होता ट्रांसफर या महसूस करें ये नहीं लगा होता। तो इसमें बहुत मुख्तलिफ सी बहुत चीज़ें हैं, ये एसएमपीएस बहुत हैं, तो फर्स्ट तो हम ये लगाने वाले हैं और इसका लगाने का तरीका भी मैं आपको बताऊँगा, तो इसको कैसे लगाते हैं चलो वो हम देखते हैं। तो पहले तो हम ये जो ब्लू वायर है हम इसको काट देंगे, ये इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, तो हम इसको काट लेते हैं पहले, क्योंकि इसको हमारी इसकी चूंकि लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है तो इसको हमने काट दिया है। तो अभी हमारी ये एसएमपीएस सप्लाई है, ठीक है जी, तो यहाँ पर हम ये वाली सप्लाई लगाएंगे, तो वो कैसे लगाते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो फर्स्ट तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें इधर जितने भी पार्ट्स लगे हैं ये सारे हमें उतारने पड़ेंगे, ठीक है जी, ये सारे हम पार्ट्स उतार देंगे, और ये वाला जो मॉस्फेट है ये भी हम उतार देंगे, अगर आप चाहो तो ये सारा ही काट सकते हो, नहीं तो ये इसको रहने दीजिएगा, ठीक है जी। तो अब हम इसको लगाते हैं, वो अब देख लें कैसे हम इसको लगाते हैं, सिर्फ आपने ये ब्रिज और ये फिल्टर कैपेसिटर छोड़ने हैं, और इसके अलावा जितनी भी चीज़ें आप निकाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है जी। तो अब हम इसको लगाते हैं और इसको लगाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ ये कैसे लगेगा। तो फर्स्ट मैं इसके जल्दी जल्दी से ये जितनी भी पार्ट्स हैं वो निकाल देता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो मैं अभी वीडियो को थोड़ा सा फास्ट करता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बढ़िया हो गई है, तो मैं इसको फास्ट करता हूँ वीडियो को और ये सारी चीज़ें निकाल देता हूँ। तो मैं वीडियो पॉज करता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये मैंने निकाल दिया है, एक ये मैंने एक मॉस्फेट निकाला है और एक मैंने ये आईसी निकाली है, ठीक है जी। तो ये दो चीज़ें मैंने निकाल दी हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि मैंने ये पहले लगाया हुआ है, ठीक है जी, ये एसएमपीएस मैंने पहले लगा लिया है, मैंने टाइम बचाते हुए मैंने इसको पहले ही लगा लिया है। तो मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि ये मैंने कैसे लगाया है, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये जो इसकी सेंट्रल वाली पिन है, ठीक है जी, ये जो एक मॉस्फेट है इसकी जो सेंट्रल वाली पिन है, यहाँ पर मैंने जो एसएमपीएस की रेड वायर है वो लगाई है, और जो ये ब्लैक वायर है वो मैंने ग्राउंड पे लगाई है, ठीक है जी। दोस्तों मैं वो आपको दिखा देता हूँ, ये इसकी जो रेड वायर है ये आप देख लें, मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ, ठीक है जी। तो मैं आपको दिखाता हूँ अच्छी तरह से, तो ये आप देख सकते हैं कि जो सेंट्रल लाइन है, सेंट्रल जो पिन है, यहाँ पर मैंने इसको ये लगाया है, ठीक है जी, ये एसएमपीएस से आ रही है वायर, ये देखें ये जा रही है हमारी सेंटर के अंदर, ठीक है, ये मैंने सेंटर पे लगाई है, ठीक है जी। और जो ये हमारी ये वायर है ब्लैक, इसको हमने ग्राउंड पे लगाया, ये आप देख रहे हैं ये ग्राउंड है इसका, तो यहाँ पर मैंने लगाया। तो आपको इसका ग्राउंड और ये सेंट्रल लाइन कैसे पता चलेगी, तो ये आप देख लें, ये सिंपली ईजी है, ये तो सिंपली पड़ा हुआ है हमारे सामने, ये आप देख सकते हैं कि ये जो सेंट्रल वाली लाइन है ये इसकी ट्रांसफर की मॉस्फेट की, ये इसकी सेंट्रल लाइन, ये इस पर लगाया मैंने रेड वायर, और यहाँ पर मैंने ब्लैक वायर लगाई है, जो हमारा ये ग्राउंड है। तो ये ग्राउंड और ग्राउंड का आपको कैसे पता चलेगा, ये आपको मैं दिखा देता हूँ, कहीं तो ये एक बड़ा कैपेसिटर लगा था, अगर नहीं तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अगर नहीं लगा हो तो नहीं समझ आ रहा, तो ये आप देख लें ये एक ब्रिज लगी हुई है, ब्रिज के ये आप थोड़ा सा मैं आपको फोकस करता हूँ, ये देख लें आप, ये पॉजिटिव लिखा हुआ है और यहाँ पर आप देख लें ये नेगेटिव लिखा हुआ है, ठीक है जी, ये माइनस लिखा हुआ है और ये पॉजिटिव लिखा हुआ है, ये प्लस लिखा हुआ है, ठीक है जी। और जो ये दो सिंबल देख रहे हैं आप, ये दो सिंबल हैं एसी 220 के, और ये जो दो सिंबल हैं ये डीसी 12 वोल्ट के हैं, ठीक है जी। तो ये दो जो पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव हैं, ठीक है जी। तो ये जो नेगेटिव है, ठीक है जी, जो ये नेगेटिव है इस पर हमने ये इसकी ब्लैक वायर लगाई है, इसकी एसएमपीएस की ब्लैक वायर लगाई है, जो ये हमारा नेगेटिव है। तो इसको हम पकड़ते हैं ये कहाँ पर है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ ये कहाँ पर है। तो ये देख लें यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ पर ये हमारा पॉजिटिव लगा हुआ था यहाँ पर, और ये हमारा यहाँ पर नेगेटिव लगा हुआ है, और ये हमारी 220, ठीक है। तो ये हमारी है नेगेटिव, तो ये आप देख लें ये नेगेटिव की पॉइंट जा रही है यहाँ पर, तो ये हमारी नेगेटिव है यहाँ पर लगी हुई है, तो ये मैंने वायर लगाई है नेगेटिव की यहाँ पर। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख लें ये वायर यहाँ से आ रही है और ये जा रही है यहाँ तक, तो ये मैंने एक नेगेटिव लगा लिया। तो अभी हम इसको टेस्ट करते हैं, क्या ये हमें वोट सही दे रहा है या नहीं दे रहा, और अगर दे भी रहा है तो ये लोड उठाएगा या नहीं उठाएगा, ये भी हम देख लेते हैं। तो ये मैंने एसएमपीएस लगा लिया है। आप लोगों ने फर्स्ट क्या करना है ये मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूँ कि ये जो वेरिएबल लगा हुआ है ये आप देख लें, ये जो वेरिएबल लगा हुआ है ये इसको आपने बिल्कुल ज़ीरो कर देना है, ठीक है जी। इसको घुमा के बिल्कुल आपने ज़ीरो करना है, क्योंकि इसके अगर वोल्टेज ज़्यादा आएगी तो आउटपुट में हमें वोल्टेज ज़्यादा मिलेंगे। तो
तो इसके फुल डाउन कर देते हैं, इसको मैंने बिल्कुल ही डाउन कर दिया है। तो अभी मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करवा देता हूँ, ठीक है जी। अभी मैं इसको 220 पे लगाता हूँ, ठीक है जी। मैं इसको 220 पे लगाता हूँ और यहाँ से हमारे DC 12 वोल्ट निकलेंगे, ठीक है जी। तो वो हम चेक कर लेते हैं अभी। तो अभी मैं इसको 220 पे लगाता हूँ, अभी मैंने इसको 220 पे लगा लिया है। अभी मैं इसके वोल्टेज आपको चेक करवा देता हूँ, ठीक है जी। तो मैं आपको इसके वोल्टेज जो है वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ इसके। असल में मेरे पास डिजिटल मीटर मल्टीमीटर था लेकिन वो ख़राब हो गया है, तो इंशाल्लाह वो जल्द मैं लेके आऊँगा और उसके भी मैं आपको दिखाऊँगा उसके अंदर भी। तो अभी तो मेरे पास ये एनालॉग मल्टीमीटर है, तो इस पर आपको मैं वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। ये मैंने 50 की रेंज पर सिलेक्ट किया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख रहे हैं मैंने इसको 50 की रेंज पर सिलेक्ट किया हुआ है DC पे। तो मैं इसके आपको वोल्टेज चेक करवा देता हूँ, ये आप देख लें। नेगेटिव को नेगेटिव पे लगाएं और पॉजिटिव को पॉजिटिव पे। तो ये देख लें, ये अभी हमारे 50-16 से वोल्ट आ रहे हैं, 16-17 वोल्ट आ रहे हैं हमारे, ठीक है, 15-16 वोल्ट आ रहे हैं। तो मैं इसको अभी इसको लगा के और इसके वोल्टेज में वेरी करके आपको दिखाता हूँ, कम और ज़्यादा करके दिखाता हूँ। क्योंकि जो वेरिएबल लगा हुआ था मैंने उसका आपको बताया था कि आपको पीछे करना है, तो मैं उसके भी आपको वोल्टेज आगे पीछे करके दिखाता हूँ क्या वाकई में होते हैं या नहीं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप लोग ये वोल्टेज देख रहे हैं, ठीक है जी, ये आप वोल्टेज देख रहे हैं। तो मैं सप्लाई को थोड़ा सा सामने करता हूँ, सही है। अभी ये जो वेरिएबल है इसको मैं घुमाता हूँ, ये देख लें, ये मेरा टेस्टर यहाँ पर मैं रख रहा हूँ और इसको मैं घुमाता हूँ, ठीक है। तो इसके वोल्टेज आप देखना, ये बढ़ेंगे अभी। तो आपने ये देखें, जैसे मैं इसको घुमा रहा हूँ, ये देख लें इसके 20 तक आ गए हैं और अभी ये 20 से भी क्रॉस हो रहे हैं, ठीक है। तो मैं इसके पीछे जाता हूँ, दोबारा मैं पीछे जा रहा हूँ और इसको मैं 15-16 पे सेट कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो घुमा के पीछे कर रहा हूँ वोल्टेज, तो मैंने अभी इसके वोल्टेज पीछे कर दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको सेट कर दिया है, ठीक है जी दोस्तों। तो अगर अभी इसमें हम इसको लोड लगा के देखते हैं कि ये लोड उठाता है कि नहीं उठाता, ठीक है जी। तो ये मैं दो वायरें निकाल देता हूँ जो मैंने मीटर की लगाई थी, तो मैं मल्टीमीटर की दोनों वायर निकाल देता हूँ। अभी इसके ऊपर हम लोड लगाएंगे और लोड के ऊपर चेक करते हैं कि ये लोड उठा रहा है कि नहीं उठा रहा, ठीक है दोस्तों। तो अभी तो लोड मेरे पास एक ये बल्ब पड़ा हुआ है, इसको हम चलाते हैं, ठीक है जी। तो अभी हम इसको चलाते हैं और इसका आपको लोड चला के दिखाते हैं, क्योंकि ये अच्छा लोड उठाता है, ये 12-13 वोल्ट उठाता है। तो मैं इसके वोल्टेज आपको चेक करवा, ये इसका लोड उठा के आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है जी। अभी ये देखें, तो ये आप देख सकते हैं कि इसने ये लोड उठा लिया है। तो मैं आपको दोबारा इसको चेक करवाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इसने ये लोड उठा लिया है। तो मैं इसको चलाता हूँ, एक बार से लगाता हूँ वायर। तो ये आप देख सकते हैं इसने ये लोड उठा लिया है। तो ये मेरी वीडियो आपको कैसे लगी? अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़।